शानदार स्मोक मेकर मशीन बनाएंगे सबसे कम खर्चों में। इस तरीके से 2 बिजली फिटिंग वाला बोर्ड लेंगे, फिर एक सीपीयू फैन लेंगे। इस तरीके से फैन को यहाँ पर रखेंगे, फिर यहाँ पर मार्किंग करेंगे फैन की। मार्किंग हो जाने के बाद यहाँ पर ड्रिल मशीन से इसको होल कर लेंगे, फिर एक पुराना होल्डर लेंगे और यहाँ पर रखेंगे, फिर इसको मार्किंग करके होल कर लेंगे। फिर होल्डर के सारे मटेरियल को बाहर कर देंगे, यहाँ पर स्ट्रेट ग्लू से इसको चिपका देंगे। फिर इस साइड में होल्डर के हिसाब से एक होल कर लेंगे। फिर इस तरीके का एक नाइक्रो वायर लेंगे, नाइक्रो वायर के 2 साइड में 2 नट लगाएंगे और इस बॉक्स के अंदर इसको फिट करेंगे। दोनों नट में 2 वायर लगा देंगे इस तरीके से और नट को हम अच्छी तरीके से कस देंगे यहाँ और वायर को 12 और 24 दोनों में इसको चला पाओगे बहुत ही आसानी से। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हॉट ग्लू लगा के चिपका देंगे। फिर सीपीयू फैन को यहाँ पर कस देंगे स्क्रू से। फैन को कसने के बाद हमें स्क्रू से इस होल्डर को भी यहाँ पर कस लेना है। माइक्रो वायर वाला जो बॉक्स है उसके अंदर हमें थोड़ा सा रुई